أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام ویورز کو، تمام فینس کو بہت بہت سلام، دعا اور پیار. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے. صبح صبح کا وقت ہے اور کوگی بول رہی ہیں. کوگی کا تو آپ کو پتہ ہی ہوگا نا، وہ بول رہی ہے، اس کی آواز آ رہی ہے. چڑیاں چہچہا رہی ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر کر رہی ہیں، رب کا ذکر ہو رہا ہے، حمد و ثنا ہو رہا ہے. سبحان اللہ. پیارے دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب یا لائک نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی ضرور سبسکرائب یا لائک کریں. میں یہاں ابھی اپنے بیک یارڈ میں آ کر بیٹھا ہوں. ابھی میں اٹھا ہوں اور آج ہمارا ڈے آف ہے جاب سے، تو الحمدللہ، شکر الحمدللہ. اور یہ دیکھیں صبح کا وقت ہے اور شاید آپ کو کوکی کی آواز بھی آ رہی ہے. صبح جو ایسی آوازیں ہمیں گاؤں میں آیا کرتی تھیں. میرا تعلق تھا ٹنڈو جان محمد سے، میری پیدائش ہے ٹنڈو جان محمد سندھ. تو اندرونی سندھ میں ایک چھوٹا سا گاؤں ہے ٹنڈو جان محمد، بہت پیارا سا خوبصورت سا سٹی ہے، ٹاؤن اسمال. تو وہاں کی میری پیدائش ہے. اور ابھی تو کینیڈا میں ہر وقت ٹیکنالوجی، کمپیوٹرز اور انٹرنیٹ اور فون، ٹی وی، یہ چیزیں ہیں جو ہے نا آپ کا ٹائم بہت ویسٹ کرتی ہیں. ہمارے بچپن میں تو گلی محلوں میں کھیلتے تھے ہم جب چھوٹے تھے، اور پورے شہر گھومتے تھے. اس وقت حالات بھی اتنے خراب نہیں تھے، بچوں کا جب دل چاہتا تھا باہر نکل جاتے تھے، تو ماں باپ کو بھی اتنی فکر نہیں ہوتی تھی. آج کل تو بہت ہی حالات خراب ہیں. آج کل ماں باپ کسی کو بھی کہیں بھی باہر نکلنے کی اجازت نہیں دے سکتے ہیں، تو بلا ضرورت باہر جانے کی اجازت نہیں دے سکتے ہیں کیونکہ حالات ہی خراب ہیں. تو میرا تو یار بڑا دل کرتا ہے پاکستان آنے کا، آپ کے پاکستان کا چکر لگاؤں، لیکن وہاں کے حالات خراب ہیں. اتنے حالات خراب ہیں وہاں کے، ابھی تو COVID-19 کی سچویشن کی وجہ سے ابھی تو اور پرابلم ہوگا وہاں. اور ویسے بھی جنرلی بھی حالات خراب وہاں کے ہیں، خدا ہمارے وطن کے حالات بہتر کرے. تو کوئی باہر کتنا بھی سیٹ ہو، کتنا بھی سیٹ ہو باہر، پردیسی پردیسی ہوتا ہے، یا تو انگریز ہمیں سمجھتے نہیں ہیں. انگریز کہتے ہیں یہ باہر سے آیا ہے، اور ہم جو پاکستانی رہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ بھی باہر سے آیا ہے. پردیسی بیچارہ ایک دفعہ جب باہر جا کے بیٹھ جائے گا تو وہ پھر کہیں کا نہیں رہتا. تو اس پردیسی ہیں وہ، اللہ حافظ. تو آپ کمنٹ بھی کر دیا کریں یار، کبھی کمنٹ بھی کر دیا کریں اور مجھ سے ٹاک کیا کریں، بات کیا کریں. اچھا رہتا ہے کمیونیکیٹ کرنا اور ٹچ میں رہنا. تو
अभी वैसे आप देख रहे हैं कि मैंने एक जैकेट पहनी हुई है, हालांकि गर्मी चल रही है, लेकिन क्योंकि सुबह का टाइम है तो थोड़ी ठंड है, तो वैसे तो मैंने शॉर्ट्स पहने हुए हैं, तो लेकिन ऊपर मैंने जैकेट पहनी हुई है। तो यह है कहानी जो थी आपको सुनाने। तो ज़रूर अपने कमेंट से आगाह कीजिएगा, और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताते चलूँ कि आप लोगों का कोई प्रॉब्लम हो, कोई मसला हो, आप वो मुझसे डिस्कस कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि वो दीनी ही मसला हो, वो आपका कोई पर्सनल ज़ाती प्रॉब्लम भी हो सकता है। मैं आपका भाई हूँ, अपना भाई समझ के, अगर आप बुज़ुर्ग हैं तो अपना बेटा समझ के, अगर आप खातून हैं तो मुझे अपना भाई समझ के, मर्द हैं तो भी मुझे अपना भाई समझ के, छोटे हैं मुझसे तो मुझे अंकल समझ के, तो मुझसे मशवरा कर सकते हैं, कुछ मुझसे बात कर सकते हैं, मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं, कोई आपका मसला है मुझसे शेयर कर सकते हैं। इंशाल्लाह मैं उसका आंसर करूँगा, आपसे बात करूँगा, टॉक करूँगा। तो आप ज़रूर मुझसे कॉन्टेक्ट करें, ज़रूर मुझसे बात करें, मुझसे मशवरा लेके देखें, मशवरा लेना सुनत होती है। तो कोई भी आपको प्रॉब्लम हो या बात हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, और मैं इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि आगे किसी भी मसले में आपका साथ देने की, मैं आपकी तरफ हूँ। आप मेरे चैनल के व्यूअर्स हैं, आप मेरे चैनल पे आते हैं, टाइम लगाते हैं, अपना वीडियोस देखते हैं। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है, नहीं किया तो अभी कर लें प्लीज़, थैंक यू। अगर सब्सक्राइब किया हुआ है, लाइक किया हुआ है, इंटरेक्ट करते हैं, तो मैं आपकी साइड पर हूँ, मैं आपका दोस्त हूँ, मैं आपका भाई हूँ। आप मुझसे बात करें, मसला है शेयर करें, कोई बात है, कोई प्रॉब्लम हो मुझे बताएं, तो इंशाल्लाह करें तो हम आपसे कम्युनिकेट करके हम एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं, मशवरा दे सकते हैं, बातचीत कर सकते हैं। तो इस बात पे ज़रा सोचिएगा और मुझे बताइएगा, ठीक है। चले मुझे फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफिज़। ये देखें जी, ये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के शुक्र से ये हमारा हाउस है, यहाँ हम रहते हैं, अल्लाह ताला की देन है। एक बहुत ही खूबसूरत, बाहर से भी खूबसूरत है, किसी दिन में अंदर से भी वीडियो बना के दिखाऊंगा, अंदर से भी बहुत अच्छा है माशाल्लाह। ये हमारा बैकयार्ड है, और वो ये हमारा वगैरह, ये हमारा फायर प्लेस है। तो यहाँ पे मेरी वाइफ विराजमान होती हैं, जब वो अवेलेबल हों तो। फिलहाल तो मैं अकेला बैठा हूँ यहाँ पर, आप लोगों से गपशप लड़ा रहा हूँ। ये हमारे दरख्त हैं, ये देखें जी, एक दरख्त, दो, तीन, तो यहाँ पे 6-7 बल्कि 10 दरख्त हैं आई थिंक। तो काफ़ी अच्छा माहौल है अल्हम्दुलिल्लाह, ऑक्सीजन का भी बहुत अच्छी प्रणाली है, ऑक्सीजन भी प्लीज आपको पता है ऑक्सीजन आती है। और ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने परिंदों के लिए, बर्ड्स के लिए एक स्मॉल हाउसेस ला के लटकाए हुए हैं, और इसमें जब गर्मी होती है, दिन का टाइम होता है, तो परिंदे आते भी हैं, इस घर के अंदर जाते भी हैं, इनके लिए दाना भी रखा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, और भी लेके आना है मैंने इंशाल्लाह। तो ये है जनाब हमारी मॉर्निंग। तो और आप लोग सुनाएं, क्या हालचाल है, क्या मौसम है वहाँ का, पाकिस्तान का। ये देखिए जी, पराठा बन रहा है, और ये पराठे में ऑयल डाला हो गया है, एक पराठा देखें कितना ब्यूटीफुल माशाल्लाह से डिलीशियस लग रहा है देखने में। पराठे को हम थोड़ा सा गोल गोल घुमा लेंगे, ये हमारा मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट बन रहा है, इसको हम थोड़ा घुमाएंगे, थोड़ा चक्कर व्यू देंगे इसको,
और इसको हम जरा यूँ पलटा के देखेंगे कि बना के नहीं बना। थोड़ा सा बन गया है, इसको हम थोड़ा सा और चक्कर भी देंगे। इस पराठे को हम बना रहे हैं जी। ऑमलेट तैयार हो रहा है, जब तक पराठा रेडी हो जाएगा तब तक ऑमलेट भी रेडी हो जाएगा। हमजा साहब अंदर वीडियो गेम खेल रहे हैं अपनी, और बाहर हो गया है ब्रेकफास्ट रेडी। वो नाइस जंप्स एंड ट्रिक्स स्पाइडरमैन। वो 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 नाइस। शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानुर्रहीम। तो प्यारे दोस्तों, आइए ब्रेकफास्ट करें, ताज़ा ताज़ा फ्रेश ब्रेकफास्ट, गुड मॉर्निंग वाला ब्रेकफास्ट, अच्छा वाला ब्रेकफास्ट, अंडा पराठा वाला ब्रेकफास्ट। आइए बिस्मिल्लाह करते हैं। अरे निवाले बन जा, कभी कभी निवाले नहीं बनता ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आइए हम भाई वाह माशाल्लाह, बहुत उम्दा बना है भाई, माशाल्लाह। जैसे ही लाइट गई है, सब बच्चों ने बड़ों ने बाहर निकल के मूंगफली वाले से, मूंगफली चलगोल से और बादाम पिस्ते, ये चीज़ें सब चीज़ें खरीदी हैं। और एक और बड़े मज़े की बात है, बताशे होते हैं, बताशे भी बहुत मज़े के होते हैं। आप किसी किसको बताशे पसंद हैं या याद हैं, और मूंगफली किसको सबसे ज़्यादा पसंद है मुझे बताएं कमेंट में। तो फिलहाल के लिए इतना ही, ठीक है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को, मिलते हैं शॉर्ट से ब्रेक के बाद। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु।
हाँ जी प्यारे दोस्तों, प्यारे सामईन, प्यारे नाजरीन, आप सबको मेरा प्यार भरा सलाम हो, दुआएं हो। अल्लाह ताला आप सबको खैरियत से रखे। हम ज़रा आज बाहर बैठे हुए हैं अपने लॉन में, अल्हम्दुलिल्लाह छुट्टी का दिन है, थोड़ा एंजॉय कर रहे हैं। अभी मैंने एक वीडियो लगाई है ब्रेकफास्ट की, और अभी ज़रा मैं मूँगफली को एंजॉय कर रहा हूँ। तो मैंने ब्रेकफास्ट की वीडियो लगाई है, तो वो देखिएगा ज़रूर आप लोग, और बताइएगा कि कैसी लगी वो वीडियो। मुझे तो पर्सनली वीडियो बहुत अच्छी लगी है, क्योंकि इसमें स्लो मोशन भी है और नाइस पिक्चर्स वगैरह भी हैं। तो और सुनाएं कि मूँगफली खाएँगे आप कि नहीं खाएंगे, ये बताइए कि किस किस को मूँगफली पसंद है, और आपके क्या इससे क्या सोचने वाबस्ता हैं, क्या यादें वाबस्ता हैं मूँगफली से। हम तो बचपन में जब पाकिस्तान में थे तो गली में आता था मूँगफली वाला, उससे हम लेते थे सर्दियों में, और रज़ाई में बैठ के खाते थे, बहुत मज़ा आता था। और उस वक्त जो था वो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता था, और वो उसमें रेत में बनाता था जो मूँगफली वाला होता था, वो हमारे सामने फ्रेश उसको रोस्ट करता था, और सुबह रेत होती थी गरम, उसमें उसको रोस्ट करता था, और उस वक्त लेके गरम गरम उस वक्त बाय करके खा के खाने का मतलब। बिल्कुल रेडी हो गए हैं, तैयार हो गए हैं, आप देख सकते हैं। ये देखें जी, हमारे बर्गर्स तैयार हो गए हैं, रेडी हो गए हैं। फिलेट्स आप देख रहे हैं, ये अभी रखे हैं, फ्रोजन हैं। बाकी ये बीफ बर्गर हमारे ऑलमोस्ट रेडी हैं। लुक हाउ ब्यूटीफुल द लुक, गिव थम्स अप एंड लाइक देम, थैंक यू फॉर वॉचिंग। इस पे हम बटर लगा रहे हैं, देखिए हमने इस पे थोड़ा सा बटर लगा दिया है, बटर लगाएंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। हमने अपने खाने में रोटी के साथ सब्जी बनाई है, मिक्स वेजिटेबल है जिसमें कैरेट्स हैं, कॉलीफ्लावर है, जुचीनी है। जुचीनी का मैं आपको बता दूं कि वो यहाँ नॉर्थ अमेरिकन सब्जी है जो कि पाकिस्तान, इंडिया वगैरह में नहीं मिलती जहाँ तक मेरी मालूम है। रोमैनो बीन्स हैं और लिमा बीन्स हैं, तो काफ़ी हेल्दी अच्छी वेजिटेबल है, मिक्स और बहुत हेल्दी खाना है। अब बस हम अभी शुरू करने लगे हैं अपना डिनर सफ़र, और बस अभी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तो अभी मैं डिनर शुरू करने लगा हूँ, तो इसमें मैं आपको एक टिप बता दूँ, वो टिप ये है कि जब भी आप खाना खाने लगें उससे पहले आप एक गिलास या दो गिलास पानी का पी लें, उससे ये होगा कि आप कम खाएंगे और आपकी भूख जल्द मिट जाएगी, और कम खाने से वज़न भी कम बढ़ेगा, ज़्यादा नहीं होगा। तो पानी पी लें, मैं भी पीने लगा हूँ। मैंने एक गिलास पानी ले लिया है, एक गिलास पी लिया है, एक गिलास साथ रख लूंगा। और रोटी तैयार हो गई है, इस पे भी हम बटर लगाएंगे। अगर आपको बटर लगाना है टेस्ट के लिए तो आप भी लगा लीजिए। तो ये है एक और, हमने इसको यहाँ रखी है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम टेस्ट करने लगे हैं अपना खाना, और बहुत बढ़िया, सारी वेजिटेबल्स हैं, मिक्स वेजिटेबल्स हैं, और बहुत बढ़िया टेस्ट है। तो आप भी आइए, शामिल हो जाइए हमारे साथ। देखें जी, इस वक्त सफर का टाइम हो रहा है, डिनर का टाइम हो रहा है, और बाहर मौसम बहुत ही अच्छा है, बहुत अच्छी हवा चल रही है, बादल छाए हुए हैं, और बहुत अच्छा मौसम हो रहा है। अपना खाना बाहर ही लेके आ गए हैं, और यहाँ हम खाने लगे हैं अपना खाना बाहर बैठकर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
वाह भाई बहुत बढ़िया। ज़रूर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी और खाना आपको कैसा लगा। आपने खाना भी टेस्ट नहीं किया है तो ये ले मैं आपको टेस्ट करवा देता हूँ। ये लीजिए, कहिए आ चिड़िया आई आई आई, आ कीजिए और यूं मुंह में आ जाएगा। भाई वाह बहुत बढ़िया खाना है, और मैं रेकमेंड करूँगा कि आप भी मिक्स्ड वेजीज बनाएं और रोटी पे बटर लगाएं और उसको खाएं और बाहर बैठ के खाएं अच्छे मौसम में। बिस्मिल्लाह पढ़ के अल्लाह का।